आणि मिस संक्रांत जोरदार तयार झाला पाहिजे. मिस 2022 संक्रांत क्वीन. Yes, the winner of Sankrant Queen 2022 is here. जिन्होंने बहुत ही जबरदस्त अंदाज में जवाब दिया था the 1 million question award. Let's assume you won 1 million jackpot. What would you do for the world or for yourself? So it's a big thank you for this question, ma'am. If I won 1 million, basically, first of all, it's being a daughter, it's our first dream to conquer or fulfill our father's and mother's wishes. So I'll do that. Absolutely. Being a middle class girl, first of all, swatacha paisha ne ghetlela ghar he jaast hoga. So yeah. Thank you. I'm proud of you. तो आइए जानते हैं उनसे. थैंक यू सो मच. योर वेलकम. फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम रियली हैप्पी विनिंग दिस क्राउन. फॉर मी एवरीवन इज अ क्वीन इन हर ओन लाइफ. बट आई एम जस्ट हैप्पी एंड जस्ट वांट टू से वन थिंग टू माय पेरेंट्स कि आई हैव डन समथिंग इन लाइफ रादर देन जस्ट सिटिंग ऑन बेड एंड वॉचिंग अदर पीपल विनिंग पेजेंट. सो या आई एम प्राउड ऑफ माई सेल्फ दैट डूइंग यूजलेस थिंग्स बट या आई हैव अचीव समथिंग एट लीस्ट समथिंग. मिसेस संक्रांत 2022 संक्रांत क्वीन आहे. कंटेशन ए दर्शना पाटणकर. जोरदार डायस झाला पाहिजे.
Sankran Queen. Narbal. सो हम हैं दर्शना जी के साथ जो है विनर ऑफ मिसेस कैटेगरी. सो ये है संक्रांत क्वीन विनर 2022 सीजन 4. सो दर्शना जी, हाउ वाज योर एक्सपीरियंस और कैसे आपको लगा कि आप विनिंग कैटेगरी में आओगे नहीं आओगे? आई मीन उस टाइम पे आपके मन में क्या चल रहा था? एक्चुअली विनिंग कैटेगरी में आऊँगी या नहीं आऊँगी, दैट वॉज अ लेटर पार्ट. बट आई वॉन्ट टू बी अ विनर. उसके लिए मेरी जो मेहनत थी, दैट आई मेड प्रिपरेशंस फॉर दैट. लाइक जो भी है, आई हैव टू गिव 100% फॉर दैट. सो फ्रॉम लास्ट ऑलमोस्ट 15 to 20 डेज आई एम वर्किंग हार्ड फॉर दैट. यस, amazing, that's amazing. And you did a commendable job. I loved your performance personally. So that was Darshana ji, winner of Sankrant Queen 2022 season 4. Thank you so much. Thank you. It was wonderful talking to you. Yes, same here. You're doing a wonderful job. Thank you so much. And you too. थैंक यू. तो आइए जानते हैं जूरी पैनल हमारे साथ यहाँ पे जुड़े हुए हैं जो है कावेरी. जानते हैं उन्होंने कौन सी ऐसी बात देखी मिस और मिसेस कैटेगरी में जो कि तीनों ने म्यूचुअली एक ही साथ डिसाइड किया, तीनों चारों जूरी ने, कि यस दिस इज इट और यही विनर है बॉस. हाई गाइस, सो आई एम द मिस संक्रांत क्वीन 2021. And well, I know what it takes to win the show. And I have been the winner last year. So, maine wahi dhoonda ki, you know, each and every participant was so good. Trust me, it was like deadline competition, you know. Because everybody was in their attire, very confident, well-prepared with introduction. And question-answer, everything. It was amazing. And that just amazed us. And what we saw in the winners was the confidence. And very, very importantly, their attire, because specifically this was the title of Miss and Mrs. Sankrant Queen. So they had to be dressed up in the actual particular attire. So yeah, we saw all of that. And trust me, the winners are amazing. You're going to love it. Absolutely. I agree. Totally, I agree. Yeah. Chalo, thank you so much for your wonderful words, dear. She is an amazing anchor. And trust me, you are an amazing shooter. Wow. Love you, Kaveri. थैंक यू सो मच. सो हर्षदा जी, वॉट वॉज योर एक्सपीरियंस और कौन सी एक वो ऐसी बात थी या फिर वो ऐसा कौन सा चीज था जो आपको क्लिक हुआ और आपने बोला बस दिस इज इट, ये विनर है बॉस? सो यू नो द टफेस्ट जॉब इज ऑलवेज इन द जूरीज प्लेट. सो वेन एवर वी नीड टू सिलेक्ट एनी विनर फ्रॉम मिस और मिसेस कैटेगरी, इट इज ऑलवेज टफ टू सिलेक्ट अ विनर फ्रॉम मिसेस कैटेगरी, नीदर फ्रॉम द मिस कैटेगरी. So the Miss category and the Mrs. category gave us a simultaneous and a synchronized point that they were a lot confident and their answers were very nice. See, you dress up well, you present well, but when you voice it out, when it comes to communication, they were so crystal clear and adapt to the answers which the judges asked. So I found them there and their walk was really nice. Means what I found and what the other two judges found, that in our three list, all the first two, I mean the winners were the same ladies from the Miss category and the Mrs. category. Absolutely. So we means it came out from us all three that yes, this lady and this girl. So it was means 19-20 bhi nahi hua first winner nikalne ke liye. Wow, that's amazing. It. Thank you so much for your wonderful words and it was lovely talking to you. Thank you so much. Thank you. Beyond the third eye. Thank you. Nice covering. Thank you. I understand, ma'am. It was really tough job being a jury member. So, how was your experience? Or क्या क्या categories? Or आपने क्या क्या criteria देखे marks देते time? Please अपना experience share करिए. Yes, 100%. क्योंकि jury as a jury बहुत ही tough होता है. क्योंकि यहाँ पे theme बहुत important थी. क्योंकि हमेशा हम लोग beauty pageant जो देखते हैं वो अलग अलग कैटेगरीज में होती है, लेकिन जो संक्रांति क्वीन ये जो पेजेंट था वो सबसे हटके है. Absolutely. और मतलब ये जो संक्रांति के टाइम पे जो स्पेशली किया हुआ है तो उसके लिए एक रीज़न भी है, ब्लैक थीम क्यों और इसी सीजन में क्यों, तो वो बहुत इम्पॉर्टेंट था. और नॉट ओनली ब्यूटी पेजेंट शोकेस करना था, लेकिन यहाँ पे दिखाना था कि हमारे इंडियन कल्चर कैसे है. Absolutely. और हमारे इंडिया में सीजनल वाइज कैसे फूड एंड ऑल द अटायर कैसे होना चाहिए. Right. ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट था. Right. और हमारी संस्कृति, हम एज ए इंडियन वुमन हम कैसे प्रेजेंट कर रहे, तो ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट था. और यहाँ पे अदर एंटरप्रेनर्स को भी ये टैलेंट शोकेस करने का मतलब प्लेटफॉर्म मिला है.
राइट, एब्सोल्युटली, वेरी वेल सेड. और मैं भी अग्री करूंगी इस बात पे कि आपने सारे फैक्टर्स और एस्पेक्ट्स को सोच के, मद्देनजर रख के आपने फिर उसके हिसाब से डिसीजन लिया. अमेजिंग, अमेजिंग. क्वेश्चनरीज भी हम लोगों ने उसी तरह से मतलब उन लोगों को पूछे थे ताकि उनका माइंडसेट क्या है ब्यूटी को, मतलब इम्पोर्टेंस देने से अच्छा माइंड में जो ब्यूटी है वहाँ पे हम लोग ने ज़्यादा ध्यान दिया है. एब्सोल्युटली, वेरी वेल सेड मैम, आई अग्री. जैसे मतलब ब्यूटी विद ब्रेन्स, आपने वो ज़्यादा सोचा, उस पर ज़्यादा फोकस किया कि कैसे कॉन्फिडेंट है वो, कितना अच्छा आंसर दे रहे हैं, एंड हाउ प्रॉपरली दे आर कैरिंग देमसेल्व्स. एब्सोल्युटली, थैंक यू सो मच फॉर योर वैल्यूएबल टाइम. थैंक यू. यस, तो चलते हैं दूसरे जूरी के पास. चारू जी, हाउ वाज योर एक्सपीरियंस? एक्सपीरियंस वाज रियली रियली वेरी गुड. बहुत ही टफ था क्योंकि मिसेस कैटेगरी में ऑलमोस्ट 16 कंटेस्टेंट थे और मिस में 8. और मिसेस में हमारे लिए इतना टफ हो गया था कि बहुत सारे पैरामीटर्स में हम लोगों ने जज किया है, ड्रेसिंग से लेके, वॉक से लेके, इंट्रोडक्शन से लेके, उनके क्वेश्चन आंसर से लेके, हर चीज़ जब से वो स्टेज पे एंटर हुए से लेके नीचे उतरने तक हमने हर पॉइंट को जज किया है. सो हम लोगों ने बहुत सोच समझ के, म्यूचुअली डिसाइड करके बेस्ट को विनर किया है. और हमें लगता है कि एवरीवन इज़ रियली हैप्पी विथ आवर जजमेंट. होप सब लोगों को फेयर जजमेंट लगा होगा, बिकॉज जूरी होना और इस स्टेज पे आके एक फेयर जजमेंट देना विदाउट बीइंग बायस बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है. और मैं लास्ट ईयर फर्स्ट रनर अप रह चुकी हूँ, सो मैं उस फेज से गुजरी हूँ. तो फिर मैंने अपने आप को ही वहाँ रख के ये डिसीजन लिया है, और टीम ऑफ जूरीज ने जो भी डिसीजन लिए है वो एकदम ही फेयर लिए. थैंक यू सो मच. आपको क्या लग रहा है कि क्या ऑब्जेक्टिव होना चाहिए? ऑफकोर्स विमेन एम्पावरमेंट, महिला शक्ति, जो ये ना एक परंपरा है, हम लोग बोलते हैं ना हल्दी कुंकू, तो ये महाराष्ट्रीय परंपरा है हल्दी कुंकू, तो हमेशा सालों से ये परंपरा चलती आई है जहाँ पे घर में शादीशुदा महिलाएं एक साथ मिलते हैं, अपने सुख दुख बांट के, जैसे बोलते हैं तिलगुड़ घ्या गोड़गोड़ बोला, ऐसे मराठी में बोलते. सो महिलाएं मिलती है, हल्दी कुंकू लगाते हैं, कुछ गिफ्ट देते हैं, बर्तन हो, कपड़े हो, ऐसे कुछ गिफ्ट देते हैं और खुशियाँ बाँटते हैं. तो हमने पास्ट 19 ईयर से यही करते आए हैं. लास्ट 4th ईयर से हमने एक हमारे दिमाग में एक कल्पना आई, एक आइडिया आया कि क्यों ना ये हंसते खेलते समय ये महिलाएं सज धज के आती है, तो क्यों नहीं इनमें से ज़्यादा अच्छा जो सज रही है उन्हें क्वीन जाहिर किया जाए. और यही कल्पना हम लोग के दिमाग में आई, और आज हम देख रहे हैं इतने बड़े स्केल पे हमने ये क्वीन कॉम्पिटिशन की. ये कंपटीशन के फ़ायदे मेरे हिसाब से, मेरा उद्देश्य जो बोलते हैं वो दो ही है. एक तो हम तो जो कर रहे हैं वो परंपरा है, परंपरा को आगे लेके जाना. नंबर टू, महिलाओं में कॉन्फिडेंस आना, वो मिस हो मिसेस हो, जो लड़की है ना उसमें कॉन्फिडेंस आता है तो खुद ही नहीं, घर ही नहीं, समाज ही नहीं, पूरा अपना इंडिया को वो आगे लेके जा सकती है. सो इंडिया के रिप्रेजेंट के लिए फर्स्ट उन्हें खुद से शुरुआत करना ज़रूरी है. तो दिस इज़ टू किक स्टार्ट हम बोल सकते हैं. तो हमारी कंपटीशन का एक मकसद है कि महिला को उनकी पावर जो होती है, जो हम बोलते हैं ना पावर का इस्तेमाल, या तो पावर का अवेयरनेस होने देना. सो आज मुझे लग रहा है कि मेरे पास ये मिस एंड मिसेस विनर है यहाँ पे, संक्रांत क्वीन 2022 की विनर्स है हमारी 24 की. आज ये हमारी विनर है, कल ये आगे जाके इनके लिए दिस इज़ द फर्स्ट स्टेप बोल सकते हैं, या तो बोलते हैं पहली पायरी, यशाची पहली पायरी. ये जो कॉन्फिडेंस है ये हमारा ब्रांड एक्टिविटी है 24 का. ओके, इसके बाद इन्हें बहुत सारे मौके मिलेंगे. आज इन्होंने रैम किया, आज इन्होंने सबके सामने बातें की, आज ये ओपन अप हुए हैं, आज इनको बात कैसे करने का है, आज इनको स्टाइल में कैसे बात करना है, इम्प्रेसिव टॉक कैसे करना है, खड़े कैसे रहना है, खुद को सामने वाले के सामने अपने व्यक्तित्व का कैसे बोल सकते पोर्ट्रे कैसे करना है वो सिखाया गया है इनमें. डाइट के हिसाब से, न्यूट्रिशन के हिसाब से, मेकअप के हिसाब से, ब्यूटी, हेयर स्टाइलिंग, कैसे रहना है, योगा, बहुत सारे इन्हों सेशंस लिए गए. सो मुझे ऐसे लगता है कि ये आत्मनिर्भर नारियाँ बन गई अभी. तो मिस हो मिसेस हो, दीज आर द आत्मनिर्भर नारी हमारे ये इवेंट से एक पैदा हुई है. सो इनके लिए ऑल द बेस्ट. मैं बड़े दावे से आज के इवेंट के बारे में बोलना चाहूँगी. Proudly, I am announcing this.
आप किसी भी पार्टिसिपेंट से बात कर सकते हो, मुझे नहीं लगता है वो यहाँ से नाराज़ होके गए हैं, बिकॉज ऑन द फर्स्ट डे, ऑन द फर्स्ट बिगिनिंग डे ओनली आई हैव एक्सप्लेन देम दैट वॉट इज़ क्राउन एंड वॉट इज़ अ प्रोसीजर. सो क्राउन इज अ जस्ट एंड का टैग, लेकिन वो एंड तक हम पहुँच रहे हैं वही हमारा क्राउन है. सो हमने उनकी उनके माइंड को प्रिपेयर किया था. आज वो इन सभी लोगों के सामने वॉक पर कर पा रहे हैं, क्वेश्चंस के आंसर्स दे रहे हैं, वही उनके लिए विनर या तो क्राउन साबित है. एंड दे आर अवेयर, उनको किसी भी पर्सन को दुख नहीं हुआ है कि क्राउन हमें नहीं मिला है, क्योंकि क्राउन इज़ जस्ट यू नो वन टैग कि ये क्राउन है, लेकिन उन्होंने यहाँ से बहुत सारा कॉन्फिडेंस लेके गए हैं. अगर गलती से भी ये नाराज़ है तो ये मेरा पर्सनल प्रॉमिस है कि आगे के कुछ दिनों में, कुछ महीनों में, ये पूरे साल में हम उनके साथ और जुड़े रहने वाले हैं, और उनको हम हमारे साथ बुलाने वाले हैं, और उनको और ओपन अप करने वाले हैं कि हार जीत यू नो कभी भी. दो चीज़ें इनको मैंने ऑलरेडी सिखाई है, ये जब भी हम विनर होंगे तो हमें सक्सेस होने का एहसास होता है और हम खुश होते हैं, लेकिन जब हम हारते हैं तो हमें ये लर्निंग प्रोसेस है, ये खुद के दिल से बोलना है कि दिस इज़ माय लर्निंग प्रोसेस. अगर विन किया है तो ऑफ कोर्स सेलिब्रेट करो, अगर विन नहीं किया है तो सेलिब्रेट करो हमने कुछ सीखा है, क्योंकि लाइफ में सीखने के लिए लोग पे करते हैं, सीखने के लिए लोगों की उम्र जाती है, लोगों के पैसे जाते हैं, लेकिन यहाँ पे ये कंपटीशन में हमने इतना सीखा है. तो हम इनसे ज़रूर जुड़े रहेंगे, इनकी काउंसलिंग करेंगे, और इनसे यू नो ये जो एहसास है इनका क्राउन का, उनके ऊपर भी हम काम करेंगे, हम आपसे वादा कर रहे हैं. एक सेंटेंस में बात करना चाहूँगी इसमें, आई एम नथिंग बाय द एक कार्मिक सफलता से आज हम ये यू नो ये सफलता से ये बोल सकते हैं यहाँ पे पहुँचे हैं. अभी ये अगर पहुँचा हुआ जो यू नो गॉड के वजह से हम यहाँ पे सक्सेसफुल काम कर रहे हैं, जोवीज ये फैमिली मुझे यू नो हैंडल करनी है, या तो ये परिवार का मुझे ख्याल रखना है, तो मैं दिलो जान से एक प्रयत्न करूँगी कि ये अपॉर्चुनिटी, जैसे हम बोलते हैं ना, देखो हम सबको क्या बोलते हैं कि एक अपॉर्चुनिटी है, वो अपॉर्चुनिटी मिलते है उसको ग्रैप करो, वो अपॉर्चुनिटी के ऊपर काम करो. गॉड हैज़ गिवन अपॉर्चुनिटी बाय गुड लक बोल सकते हैं, वर्क. सो दिस अपॉर्चुनिटी को मैं काबिलियत में साबिल करना चाहती हूँ, और ये जोवीस की फैमिली बढ़ाने चाहती हूँ, इन द फॉर्म ऑफ स्टाफ, इन द फॉर्म ऑफ हमारे क्लाइंट्स, इन द फॉर्म ऑफ सोसाइटी. तो ये फैमिली को हमें बढ़ाना है, और ये फैमिली से जुड़े हुए सभी लोगों को खुशी, जितनी खुशी दे सके, जितना उनके ऊपर यू नो उनको आगे आने के प्रयास हमारा हमेशा बना रहेगा. जैसे प्लान किया था एग्जैक्टली वैसे ही चीज़ें हुए. ट्रेनिंग सेशन था, फिर कैसे कैसे आगे सिलेक्शन हुआ था, जैसे जैसे प्लान किया था एग्जैक्टली वैसे हुआ. क्वेश्चंस उस तरह के थे, क्वेश्चन एंड आंसर का राउंड था, मार्क्स जिस तरह से दिए थे, जो भी सिलेक्शन था, जो भी डिसीजन था जूरीज का, सब जैसे प्लान किया था एग्जैक्टली यू नो वैसे ही हुआ है. दैट्स ऑल अबाउट दिस इवेंट. बट टू बी ऑनेस्ट ऐसा नहीं है कि सब ख़त्म हुआ. इनफैक्ट एक्चुअल जो जर्नी है या एक्चुअल जो शो है, ये 2022 का क्वीन तो है, बट ये पूरा 2022 सेलिब्रेट करना है हमें टिल द नेक्स्ट 2023 सेशन. तो आज का दिन ख़त्म नहीं हुआ है, आज से शुरुआत हुई हमारी. राइट. सो अगेन मैसेज यही कि दिस इज़ जस्ट द फर्स्ट स्टेप. एंड दोनों के कुछ बेस्ट क्वालिटीज़ थे कम्पेयर टू अदर्स, जिसके वजह से आज वो विनर्स है. मैंने कुछ क्वालिटीज़ देखे, कुछ जूरीज ने देखे, उनका रिस्पॉन्स आंसर करने का, उनका कॉन्फिडेंस आंसर करने का, अपीयरेंस है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं. सो मैसेज यही होगा कि वो एक पॉइंट ऐसे था दोनों में स्पेशली जो और किसी में नहीं था, तो वही पॉइंट को हाईलाइट करके, रियलाइज़ करके उसे और एनहेंस कैसे कर सकते हैं, जिससे कि इस शो में जैसे आउटस्टैंडिंग उनका यू नो लुक था, या आउटस्टैंडिंग जो कॉन्फिडेंस था, आंसर था, उसी तरीके से आगे के आने वाले उनके शोज़ है, या आगे के आने वाले उनके जो भी स्टेप्स है, उसमें वो पॉइंट को वो और यू नो
एनलाइटन करे, एनहेंस करे तो और अच्छा होगा. लाइक आई वुड लाइक टू से थैंक यू ज्योति मैम. ज्योति लाइक जो नेम में ही ज्योति है जो सबको रोशनी देती है, शी इज़ द वन दैट वॉट आई कैन टेल यू राइट नाउ. सो थैंक यू मैम सो मच, थैंक्स फॉर योर सपोर्ट एंड रियली वुड लाइक टू वर्क मोर विथ यू मैम. या माय प्लेजर. Exactly what she said, like Jyoti ma'am, also Prachi ma'am. The whole team has encouraged us so much, from taking to question answer session to grooming session. Everything was on point. That is why we all contestants were so confident on the stage. And yeah, today is this just not because of me, but I guess because of the entire team. Thank you.